तो गाइज ये बंदा एक फोटो को देखता है और उस फोटो की तरह ही एक कार को बनाने की सोचता है। उसके बाद ये बंदा एक लकड़ी को लाकर उस पर डिटेलिंग करना शुरू कर देता है और लकड़ी को काट पीट कर इससे ये कार के पार्ट बनाना शुरू कर देता है। तो गाइज वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो के एंड में एक मजेदार सी कार बनकर तैयार होने वाली है। जब तक ये बंदा इस कार को बना रहा है, अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज चैनल को एक सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को भी एक लाइक जरूर से कर दीजिए। तो गाइज उसके बाद ये बंदा सभी पार्ट को बनाकर उन पर पॉलिशिंग करता है और पॉलिशिंग सूखने के बाद इन सभी पार्ट को कार के अंदर लगाना शुरू कर देता है और सभी पार्ट को लगाने के बाद एक मजेदार सी कार बनकर तैयार हो जाती है।